वालेकुम कैसे हैं सब दोस्त उम्मीद करता हूँ कि सारे दोस्त अल्लाह के कर्म फजल से ठीक ठाक होंगे मैं मुस्लिना आफ्ताब और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हरल पिजन क्लब आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने परिंदों के लिए अगर आपने खुमरे रखे हुए हैं तोते रखे हुए हैं मुर्गियाँ और मुर्गे रखे हुए हैं कबूतर रखे हुए हैं जिसमें लक्के हो गए टैडी हो गए फैंसी हो गए कोई भी एनीवन आपने अगर किसी भी का शौक किया हुआ है तो मौसम जब भी चेंज होता है तो उनको बीमारी लगती है जैसे कि सोकड़ा हो जाना झोला हो जाना उसके अलावा पोट का बंद हो जाना ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये क्यों होती हैं और किस वजह से होती हैं इन सारी चीज़ों का इलाज मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा जिससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा वीडियो देखने के बाद आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर लेना है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल को क्लिक कर देना है ताकि मज़ीद ऐसी वीडियोज़ आपके लिए हेल्पफुल हों और सबसे पहले आपके पास पहुँच सकें तो आइए दोस्तों उसके लिए कौन सी मेडिसिन की ज़रूरत है और किस तरीके से आपने इस्तेमाल करना है और उसके क्या क्या फ़ायदे हैं तो मेरे दोस्तों आपने दो चीज़ें ले लेनी है एक आपने फ्लेजर सिरप लेना है जो कि तकरीबन हर घर में आसानी से मिल जाता है दूसरा आपने ब्रूफन सिरप ले लेना है वो भी आपको आसानी से साथ वाले मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा तो इनका फ़ायदा क्या है अगर आपके कबूतरों को जुकाम है अगर आपके कबूतरों का गला ख़राब है और अगर आपके कबूतरों का पोट बंद है और अगर उनको बुखार है अगर वो सुस्त हैं तो वो सारी बीमारी का इलाज इन दोनों सिरप में है तो इनको इस्तेमाल कैसे करना है आइए आपको बताते हैं पहला काम आपने करना है कि अपने परिंदों के लिए आपने दाना डाल देना है जैसे कि मैंने दाना डाल दिया है अब ये तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के अंदर अच्छे तरीके से खा लेंगे फुल हो जाएंगे उसके बाद आपने दूसरा काम करना है अच्छा। अब जो बरूफन और फ्लाजल है उनको पकड़ के अच्छे तरीके से आपने हिला लेना है मिक्स कर लेना है ताकि मेडिसिन अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए और उसके बाद आपने काम करना है कि इसके कर ने ढक्कन ओपन ढक्कन ओपन करने के बाद आपने एक ढक्कन जो है फलाजल सिरप का डालना है और दूसरा ढक्कन जो है आपने बरूफन सिरप का डालना है उस बर्तन में जिस बर्तन में आपने पानी पिलाना है अब हमने दूसरा सिरप जो है उसको उठा लिया है उसका एक ढक्कन जो हम है वो हम इसमें जिस बर्तन में हम पानी अपने परिंदों को पिलाते हैं उसमें हैं दूसरे ढक्कन का भी हमने ये देखें एक अदद हमने दूसरा ढक्कन भी इस बर्तन में डाल दिए अब इसमें हम पानी डालने लगे हैं पानी इसमें आपने डालना है और ये आट, आटो जो है ना पानी और मेडिसिन मिक्स हो जाएगी अच्छे तरीके से आपने इसमें पानी डाल देना है अब हम इसको उठा के अपने कबूतरों के पास रख देते हैं ताकि ये पानी जो है अच्छे तरीके से पी लें याद रखें दाना खिलाने के तकरीबन पंद्रह मिनट के बाद आपने पानी डालना है ताकि इनको अच्छे तरीके से प्यास लगी हो और ये खूब मज़े के साथ जो पानी है वो पिए जैसे कि अब आप देख लें आपके सामने जो मेरे कबूतर हैं जिसमें लक्के कबूतर हैं फैंसी कबूतर हैं टेडी कबूतर हैं वलैथी कबूतर हैं कितने मज़े के साथ ये जो हैं पानी पी रहे हैं इसकी वजह एक है कि इनको बहुत ज़्यादा प्यास लगी हुई है अब इनका ना तो गला ख़राब होगा ना सोखड़ा होगा ना इनको बुखार होगा ना इनका कोई हाज़मे का मसला होगा अगर इनको कोई बुखार है तो वो भी ठीक हो जाएगा क्योंकि फलाजल और बरूफ़ उनका जो काम है वो तकरीबन सारी बीमारियों को फ़ायदा पहुंचाते हैं ये सिर्फ आप अपने पास ले लें रख लें ताकि आपको ज़रूरत के वक्त तो काम आए और तकरीबन आपने एक हफ्ते में दो बार ज़रूर इस्तेमाल करना है अब ये बीमारियाँ जो होती हैं ये जब भी मौसम चेंज होता है जैसे कि बारिश आती है जैसे कि मौसम की चेंजिंग होती है तब जाके इनको प्रॉब्लम क्रिएट होती हैं इन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है और आपके जो परिंदे और जानवर हैं वो अल्लाह के कर्म फजल से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे अब मैंने इनको पानी पिलाने के बाद उस पानी को उठाया और उसको उठा के मैंने अपने चूजों के सामने रख दिया ताकि वो भी बड़े मज़े के साथ इनको पी लें चूज़ों को भी इस पानी का फ़ायदा हो जाए जिस पानी में फ्लैजल और ब्रूफन सिर्फ जो है मिक्स किया गया है ये भी अच्छे तरीके से अब इनको पी रहे हैं ये थी हमारी एक छोटी सी वीडियो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपको ये वीडियो फ़ायदा पहुँचा सकती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर लें ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर कर दें ताकि दूसरे दोस्तों का भी फायदा हो सके मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए मेरी दीजिए इजाज़त